हे गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। स्वागत है आप लोगों का मेरे एक और नए ब्लॉग में। तो आज की ब्लॉगिंग की शुरुआत हम कर रहे हैं मिल्किंग वीडियो से। वैसे तो अब मेरी मिल्किंग वीडियो नहीं बनाने वाली थी मैं, क्योंकि बहुत सारी हो गई है मिल्किंग वीडियो। कब तक मिल्किंग वीडियो बनाएगा इंसान। लेकिन एक जो सब्सक्राइबर हैं हमारे, उनकी काफ़ी डिमांड है। मैं देखती हूँ ना, हर वीडियो में मेरे मैसेज आते हैं कि आप कब बनाओगे चूड़ीदार पैजामे में मिल्किंग वीडियो, चूड़ीदार पैजामे मिल्किंग वीडियो। तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं चूड़ीदार पैजामे मिल्किंग वीडियो, क्योंकि बहुत सारी मिल्किंग वीडियो होगी, इतनी सारी मिल्किंग वीडियो नहीं बनाई जाती है, इसलिए मैं नहीं बना रही थी। लेकिन आज लास्ट बार उनकी डिमांड के अकॉर्डिंग मैं आज लास्ट बार मिल्किंग वीडियो बना रहे हैं। तो सीधे चलते, भैंस का दूध निकालते हैं। गाय का दूध निकालना नहीं आता है फिलहाल, तो सीधे वहीं चलते हैं। अपनी जगह से दूसरी जगह से क्यों कीजिए। बड़ा सोचा है खुद। पसीने से हालत खराब होती है।
हाँ? हाँ यहाँ आ रही हो, हाँ जाओ अपनी मम्मी के पास जाओ। फाइनली मेकिंग वीडियो कंप्लीट होते हुए मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को मेकिंग वीडियो हमारी काफ़ी पसंद आई होगी। तो गर्मी का टाइम है, गर्मी के टाइम पर वीडियो बनाना काफ़ी टफ पड़ जाता है, पसीने से हमारी हालत देख ही रहे होंगे काफ़ी ख़राब होते हुए। तो चलिए टाटा बाय बाय, आज लास्ट मिल्किंग वीडियो, अब मिलते हैं नेक्स्ट काउ मिल्किंग वीडियो में। टाटा बाय बाय तब तक के लिए।